जब तक ये सांसें चल रही हैं जब तक वक़्त है जिस दिन ये सांसें रुक गई ये जिसम तो होगा लेकिन काम करना छोड़ देगा ये आँखें तो होंगी लेकिन देखना छोड़ देंगी ये कान तो होंगे लेकिन सुनना छोड़ देंगे ये जबान तो होगी बोलना छोड़ देगी ये हाथ तो होंगे पकड़ना छोड़ देंगे ये पाँव तो होंगे चलना छोड़ देंगे पूरा जिसम होगा हरकत करना छोड़ देगा फिर घर वाले बोलेंगे जल्दी से लेकर जाओ क्या बोलेंगे जल्दी से लेकर जाओ ये वही होंगे जो बड़ा प्यार किया करते थे बड़ी मोहब्बत किया करते थे हमारे बगैर खाना भी नहीं खाते थे हमारे बग़ैर सोते भी नहीं थे वही होंगे जो कहेंगे जल्दी लेकर जाओ कहीं से आवाज़ आएगी कि मुर्दे को जल्दी दफन करना चाहिए कहीं से आवाज़ आएगी जल्दी करो कहीं से आवाज़ आएगी जल्दी से लेकर जाओ तकलीफ़ ना दो मुर्दे को जल्द से जल्द कबर में उतारो फिर इस तरह की बातें सुनने को मिलेंगी कौन सुनेगा वही सुनेगा जिसकी जान निकल चुकी होगी जिस वक़्त मेरे अजीजों इंसान के जिसम से रूह निकल जाती है रूह जाती कहीं नहीं है उसी जिसम के साथ बैठी हुई होती है अगर कहीं जिसम रखा हुआ है उसके साथ रूह बैठी हुई होती है वो देख रही होती है कौन रो रहा है कौन कुरान पढ़ रहा है कौन मेरे लिए अच्छी दुआएं कर रहा है और कौन मुझे रो रहा है जो रो रहा होता है वो उससे तकलीफ़ होती है रूह को क्या होती है रोने वाले से तकलीफ़ होती है अगर कोई कुरान पढ़ रहा होता है ज़िक्र कर रहा होता है तो वो उससे खुश होता है इसी वजह से कहते हैं कि जिस वक़्त किसी के घर में इंतकाल हो जाए तो चाहिए कि कुरान की तिलावत करें वहाँ पर कुरान पढ़ें ताकि कुरान का सवाब उसको मिले रोने से मना फरमाया है कुदरती तौर पे फितरी तौर पे इंसान को रोना आता है ऐहिर इंसान किसी का वालिद किसी का बेटा किसी का भाई किसी की वालदा किसी की बहन किसी की बीवी कोई तो होगा ना घर में इंतकाल करेगा दुख तो होगा तकलीफ़ तो होगी रोना तो आएगा ये गैर ये फितरी अमल है रोना आता है लेकिन ज़्यादा चीख चीख के रोना चिल्ला चिल्ला के रोना और इसी तरह नोहा करना इससे उसको तकलीफ़ होती है इसी वजह से कहते हैं कि कुरान करीम की तिलावत करनी चाहिए तो जिस वक्त इंसान की जान निकलती है तो रूह निकल कर कहाँ पर आ जाती है जिसम के साथ आ जाती है उसके बाद सबसे पहले एक फरिश्ता आता है और एक फरिश्ता आकर उस रूह से कहता है कि कहाँ गया वो तेरा माल कहाँ गई वो तेरी दौलत कहाँ गई वो तेरी शोहरत कहाँ गया वो तेरा अहदा जिस पर तू बड़ा नाश किया करता था जिस पर तू बड़ा घमंड किया करता था आज सारी दौलत मौजूद है तेरी औलाद मौजूद है तेरे घर वाले मौजूद हैं आज कोई तेरे काम आ सकता है या नहीं कोई उसके काम नहीं आता यहाँ तक कि वही घरवाले उसको उठाते हैं और कबर तक लेकर जाते हैं कबर में डालने के बाद वो घर वाले आ जाते हैं उसके बाद उसके साथ सिर्फ और सिर्फ़ उसका आमाल जाता है अगर उसने दुनिया के अंदर अच्छे अमाल किए होते हैं अगर उसने दुनिया के अंदर नमाज पढ़ी होती है कुरान पढ़ा होता है जिक्र अस्कार किया होता है और गुनाह नहीं किए होते तो वही अमाल उसको कबर में फ़ायदा पहुंचाते हैं जिस वक़्त फरिश्ते आते हैं और उससे पूछे पूछते हैं कि बता मर का, बता तेरा रब कौन है बता तुझे किसने पैदा किया बता तू तो किसका मानने वाला है अगर वो दुनिया में अल्लाह को मानता होगा अगर उसने दुनिया में अल्लाह को याद किया होगा नमाज़ पढ़ता होगा कुरान पढ़ता होगा तो वो तो कह देगा कि मेरा रब अल्लाह है मुझे पैदा करने वाला अल्लाह है मुझे अल्लाह ने पैदा किया है इसी तरह फिर वो दूसरा सवाल करते हैं दूसरा सवाल क्या करते हैं मन रसूलू का मन रसूल का बता तेरा रसूल कौन है बता किसका उम्मती है अगर उसने आप अलातम की सुन्नत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारी होती है तो वो तो कह देता है कि मेरे रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और इसी तरह फिर वो तीसरा सवाल करते हैं कि बता माँ दी का माँ दीनों का अच्छा बता तेरा दीन क्या है तू किसका मानने वाला है दुनिया में चार हज़ार दो सौ मज़हब है ना किस मज़हब का मानने वाला है अगर वो इस्लाम के मुताबिक दुनिया से गया होता है कलमा पढ़ता हुआ गया होता है तो वो वहाँ पर कह देता है कि मेरा दीन इस्लाम है ये तीन सवाल होते हैं अगर कोई शख्स तीनों सवालों का जवाब दे दे तो फ़ौर वही फरिश्ते कबर को कुशादा करना शुरू कर देते हैं यहाँ तक कि वो कबर जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाती है जिस तरफ भी उसकी नज़र जाती है जन्नत की नेमतें देखना शुरू कर देता है जिस तरफ भी नजर जाती है जन्नत की नेमतें देखना शुरू कर देता है और अगर अल्लाह ना करे वो इन सवालों में फेल हो गया नाकाम हो गया तो यही कबर उसके लिए तंग होना शुरू हो जाती है यही कबर उसके लिए तंग होना शुरू हो जाती है यहाँ तक के इतनी तंग हो जाती है कि उसकी एक पसली दूसरी पसली में मिल जाती है एक पसली दूसरी पसली में मिल जाती है और जहन्नुम के गड़ों में से एक गढ़ा बन जाती है दर्स कुरान दर्र हदीस असलाह बयान फ़िकी मसाइल और वजाइफ के लिए मुफ्ती अबू बकर अंसारी के चैनल को सब्सक्राइब करें